आज मुझे मेरे बैकयार्ड गार्डन से मिली हैं इतनी सारी मक्की। बीज बोने के 50 to 60 डेज में इनसे हमें हार्वेस्ट मिल जाती है और इन्हें उगाना भी काफी आसान होता है। मैंने स्वीट कॉर्न और इंडियन कॉर्न दोनों को लगाया है, लेकिन अगर टेस्ट की बात करें तो स्वीट कॉर्न का टेस्ट ज्यादा बेटर है। जब इसके हेयर्स पूरी तरह सूख जाते हैं तो तब हमें इन्हें निकालना होता है। अगर आप इससे पहले ही इन्हें निकाल दें तो इसके अंदर बीज अच्छे से फॉर्म नहीं होते हैं। इन्हें टाइम से निकालना भी बहुत जरूरी है, वरना बर्ड्स इन्हें खा जाती हैं। मैंने इन्हें थोड़ा सा घना लगा लिया था, तो इसलिए इनके बीच में स्पेस कम होने की वजह से मक्की का साइज थोड़ा सा छोटा है। इनमें अभी कुछ और मक्की बाकी हैं, तो इन्हें हार्वेस्ट करने के बाद मैं इन पौधों को यहाँ से हटाकर सर्दियों की सब्जियों को लगाने वाली हूँ। विंटर गार्डनिंग कैसे शुरू करनी है और इसमें कौन सी सब्जियों को लगाना है, इसकी पूरी डिटेल्स आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगी। जल्दी ही मैं अपने चैनल पर इनके वीडियोस अपलोड करने वाली हूँ, तो इस सीजन आप भी मेरे साथ गार्डनिंग की शुरुआत जरूर करें।